सियालकोट में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान रिकॉर्ड तोड़ बारिशों के नतीजे में 49 साला रिकॉर्ड टूट गया। सियालकोट में अब तक 405 मिलीमीटर बारिश हुई है और इससे पहले 6 अगस्त 1976 को सियालकोट में 339.7 मिलीमीटर बारिश रिकॉर्ड की गई थी। महकमा मौसमियात ने मजीद बारिश की पेशगोई की है। नाला डेक में तुगयानी से मुताद्दिद देहात ज़ेर-ए-आब आ गए हैं। जिले इंतजामिया के मुताबिक मुतासरा देहातों से लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। डिप्टी कमिश्नर सबा असगर अली ने सियालकोट में 405 मिलीमीटर बारिश के बाद हंगामी सूरत हाल के पेश नज़र लोकल तातील का ऐलान कर दिया है, जिसके मुताबिक 27 अगस्त 2025 जिला सियालकोट के तमाम तालीमी इदारे बंद रहेंगे। शदीद बारिशों और सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र छुट्टी देने का फैसला किया गया है। डिप्टी कमिश्नर सियालकोट ने कहा कि शहरी अपने घरों में रहें और बिला ज़रूरत सफ़र से गुरेज करें। दरियाओं और नदी नालों पर हरगिज़ न जाएं। दफ़ा 144 का निफाज, खिलाफ वर्जी पर कार्रवाई होगी।